सुपर इम्पोर्टेंट ट्रूथ आपके बच्चे के बर्पिंग को लेके, कभी से मुझको बर्पिंग को लेके टेंशन नहीं लेना है। आपका बच्चा 4 से 6 महीने का जैसे ही हो जाता है, अगर बच्चे को एसिड रिफ्लक्स नहीं है, सीवियर वॉमिटिंग नहीं है, तो आप बच्चे को बर्पिंग को लेके टेंशन लेना कम कर सकते हो या बंद भी कर सकते हो। इट्स एब्सोल्युटली ओके, बिकॉज बच्चे तब तक टमी टाइम बहुत अच्छे से करते हैं, बच्चों का टमी काफी हद तक सेट हो जाता है। बट फिर भी अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिशियन बेसिकली ये कहता है कि बच्चों के जब ब्रेस्ट शिफ्ट कर रहे हो, या अगर बच्चे को कॉलिक का इशू है या बच्चा जगे हुए इसमें, तो प्रिफरेबली बच्चे को कुछ देर के लिए खड़ा रखो। बर्पिंग किया तो ठीक, नहीं किया तो ठीक, बट बच्चे को वर्टिकल पोजिशन में रखना कैन रियली हेल्प।